आज हमारे पास हीरो पैशन प्रो आई है और इसके अंदर सेल्फ प्रॉब्लम है। सेल्फ दबाते हैं तो बहुत बुरी तरीके से आवाज़ आती है। सेल्फ का बटन दबाने से इसके इंजन से बहुत बुरी साउंड आ रही है। चलिए फ्रेंड्स, हमने इसका मैग्नेट कवर खोल लिया, आप लोगों को दिखाते हैं किस चीज़ की प्रॉब्लम है। सेल्फ दबाने पर बहुत ही ज़्यादा खड़खड़ की आवाज़ आ रही थी। आप ये देख रहे हैं चैन बिल्कुल बेकार हो चुकी है, चैन बिल्कुल ढीली है। चलिए हम इसका मैग्नेट बाहर निकाल लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए कितनी बड़ी प्रॉब्लम है इस बाइक के अंदर। आप ये देख रहे हैं सेल्फ बनवे के 5 नंबर एलंकी के बोल्ट होते हैं, ये खुल गए हैं, आधे खुले हुए थे और इसलिए हमारे वहाँ पर ये टच हो रहे थे आपस में गरारी के अंदर। यहाँ पर इस गरारी के अंदर टच हो रहे थे, इसलिए ज़्यादा आवाज़ आ रही थी और इसकी चैन भी ख़राब है। चलिए हम इसकी चैन बाहर निकाल लेते हैं और उसका सेल्फ भी चेक करेंगे, सेल्फ से आवाज़ तो नहीं आ रही। ये देखिए फ्रेंड्स, इस सेल्फ भी बहुत बुरी तरीके से आवाज़ कर रहा है। सेल्फ को भी खोलेंगे, हम देखते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने सेल्फ खोल लिया है और हमारे सेल्फ बनवे है, इसको बाहर निकालते हैं और देखते हैं क्या प्रॉब्लम है, क्यों सेल्फ से इतनी ज़्यादा बुरी आवाज़ आ रही है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये बुश है और ये बुश अंदर फिट होता है। हम इसको भी चेक कर लें कि हमारी इसके अंदर कोई बेरिंग वगैरह तो ख़राब नहीं, ये बिल्कुल ठीक है, कोई आवाज़ नहीं है इसके अंदर। देखिए फ्रेंड्स, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बढ़िया तरीके से हमारा सेल्फ बनवे इसका अंदर वाला बेरिंग ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्रॉब्लम क्या है, इसकी बुश की प्रॉब्लम है। ये बुश देख रहे हैं आप, ये बुश बहुत ज़्यादा ढीला हो चुका है। ये बुश है हमारा और ये देखिए अंदर फिट होता है, यहाँ पर टच होता है। ये देखिए आप कितनी ज़्यादा पिले है इस बुश के अंदर और हम आप लोगों को दिखाएंगे और इसको हम फटाफट नया बुश इसके अंदर लगा लेंगे। दूसरा बुश हमने इसके अंदर चेंज करके और फिट कर लिया है और हमने नया बुश इसके अंदर फिट कर दिया है और आप लोगों को हम ये सेल्फ फिट करेंगे और गाड़ी कंप्लीट करेंगे। हमारा सेल्फ कंप्लीट हो गया है और सेल्फ को हम फिट कर लेंगे। और फ्रेंड्स, हमारी प्रॉब्लम, हमें उम्मीद है हमारी सारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी। जो खड़खड़ की आवाज़ आ रही थी सेल्फ मारने पर, वो दूर हो जाएगी। हमने सेल्फ को रिपेयर कर लिया है बड़ी तरीके से और इसकी सेल्फ चैन को नया डालेंगे और इसका सेल्फ बनवे के बोल्ट ऐड करेंगे और हमारी दिक्कत ठीक हो जाए। दोस्तों, मुझे उम्मीद है आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल कादी ऑटो सर्विस को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हर रोज़ नया से नया वीडियो देखने को